नमस्कार। इंजीनियरिंग विषयों में रुचि बनाने और विषय समझ को मजबूत बनाने के लिए शुरू किए गए श्रीदेवी क्लासेज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हमारी प्लेलिस्ट बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आप समझते हैं एक बैलेंस थ्री फेज एसी सिस्टम में जब लोड स्टार कनेक्टेड या डेल्टा कनेक्टेड होते हैं तो पावर कैलकुलेशन किस तरह से की जाती है और समझते हैं। पहले फेज वोल्टेज की मैग्नीट्यूड से फेज करंट निकालकर लाइन करंट कैसे निकाला जाता है और उसके बाद रियल पावर, रिएक्टिव पावर और रेफरेंट पावर की कैलकुलेशन कितनी आसान है, शुरू कर। These learning videos are prepared in bilingual script. First, we describe study material in English language and then same is revised and explained in Hindi. Let's start. A balanced three-phase load of resistance 12 ohm and inductive reactance 16 ohm per phase is connected once in star mode and in second time in delta mode and is fed from a three-phase 400 volt supply. We have to find out line current, total real power, reactive power and apparent power in both conditions. Let first analyze star connected load and this specified three phase voltage 400 volt supply is line voltage of supply and for initial calculation of phase current we need phase voltage and for star connected load phase voltage is 1 by root 3 of line voltage. Line voltage is given 400 volt. So 1 by root 3 of 400 volt is 230.94 volt is the phase voltage and in this balanced three phase system one phase voltage is taken as a reference with phase angle 0 and depending upon phase sequence other phase voltage will lead or lag this phase voltage by 120 degree. For numeric calculation we need magnitude of phase voltage and for star circuit phase voltage is 1 by root 3 of line voltage comes as 230.94 volt and when this is taken as a reference the phase current is ratio of phase voltage to impedance and impedance got resistance 12 ohm and inductive reactance plus j-type 16 ohm. For division we have to convert impedance into polar form and polar impedance is 20 ohm and impedance angle is positive 53.13 degree and division of magnitude results as phase current magnitude 11.55 ampere and phase current lags phase voltage by an angle 53.13 degree in this system. So for this lagging phase current conditions we say power factor of this three phase load is lagging power factor and cosine of phase difference angle between current phasor and voltage phasor of phase quantities give me power factor 0.6. I can also find out power factor as it depends upon only load impedance and it is ratio of load resistance to load impedance. Resistance is 12 ohm, impedance is 20 ohm, so ratio is again 0.6 and since current lags voltage so this power factor is lagging power factor. Now in star circuit line current and phase current are the same, so line current of this three phase star connected load is also 11.55 ampere. So real power which is root 3 VL IL cos phi, VL is given 400 volt, line current is 11.55 ampere and power factor of this load is 0.6 lagging. So real power comes as 4801 watt or 4.8 kilowatt. Similarly reactive power is root 3 VL IL sin phi and for cos phi 0.6, sin phi is 0.8 and root 3 VL IL sin phi results as 6401 watt or 6.4 kilowatt. Now apparently this circuit draw 11.55 ampere with line voltage 400 volt. So its apparent power is root 3 VL IL is 8002 VA or 8 kVA. एक संतुलित त्रिकला भार में प्रत्येक फेज में रेजिस्टेंस 12 ओम और प्रेरणिक प्रतिघात 16 ओम लगाया हुआ है और इस भार को एक बार स्टार रूप में और एक बार डेल्टा रूप में अगर संयोजित किया जाए और फिर 400 वोल्ट की त्रिकला आपूर्ति से जोड़ा जाए तो दोनों स्थितियों में लाइन में बहने वाली धारा, परिपथ की कुल औसत वास्तविक शक्ति, आभासी शक्ति और प्रतिघातीय शक्ति ज्ञात करनी है जो ये लाइन वोल्टेज को निर्धारित करने वाला वोल्टेज मानक दिया हुआ है 400 वोल्ट, वो आपूर्ति की लाइन वोल्टेज है। और एक स्टार कनेक्टेड सर्किट में गणना शुरू करते समय जब हम फेज धारा निकालेंगे तो हमें फेज वोल्टेज चाहिएगी और फेज वोल्टेज लाइन वोल्टेज का 1/√3 अंश होता है। लाइन वोल्टेज दी हुई है 400 वोल्ट तो गणना से फेज वोल्टेज 230.94 वोल्ट आ गई है। अब इस संतुलित तंत्र में एक फेज वोल्टेज को संदर्भ फेजर 0 कला कोण
का ले लें तो दूसरे फेज में कला अनुक्रम के अनुसार वोल्टेज 120 डिग्री आगे और पीछे ज्ञात हो जाएगी, क्योंकि पूरा विद्युत तंत्र त्रिकला का संतुलित है। तो जो एक फेज की गणना होगी वही मान दूसरे फेज में रहेंगे और परस्पर 120 डिग्री का कलांतर रहेगा। तो हम इसे एक फेज की मॉडलिंग के प्रारूप एकल कला के जो परिपथ होते हैं उसी प्रारूप में हल कर सकते हैं। फेज वोल्टेज लाइन वोल्टेज का 1/√3 भाग 230.94 वोल्ट को जब संदर्भ फेजर बनाया गया है तो वोल्टेज में इम्पीडेंस का भाग देने से फेज करंट आ जाएगा। इम्पीडेंस जो प्रतिरोध 12 ओम और प्रेरणिक प्रतिघात 16 ओम है भाग के लिए ध्रुवीय रूप में बदला गया तो प्रतिबाधा 20 ओम और प्रतिबाधा कोण 53.13 डिग्री आ गया है। मैग्नीट्यूड से मैग्नीट्यूड मानों में आपस में विभाजन करने पर फेज धारा का मान 11.55 एम्पियर आ गया है और कला कोण धारा का विभव से 53.13 डिग्री पीछे रहता हुआ प्राप्त हो गया है। क्योंकि फेज धारा फेज विभव से पीछे रह रही है तो इस तरह के शक्ति गुणांक को हम लैगिंग पश्च शक्ति गुणांक कहते हैं और शक्ति गुणांक का मान धारा फेजर और विभव फेजर के मध्य कलांतर कोण का कोसाइन होता है जो गणना से 0.6 ज्ञात हो गया है। क्योंकि किसी परिपथ का शक्ति गुणांक परिपथ की प्रतिबाधा पर निर्भर करता है और यहाँ प्रतिबाधा में प्रतिरोध और प्रतिबाधा का अनुपात ही शक्ति गुणांक है। यहाँ प्रतिरोध 12 ओम प्रतिबाधा 20 ओम का अनुपात भी 0.6 आएगा। तो हम शक्ति गुणांक कलांतर कोण से भी ज्ञात कर सकते हैं और R और Z के अनुपात से भी ज्ञात कर सकते हैं। एक स्टार या वाई कनेक्टेड परिपथ में फेज धारा और लाइन धारा बराबर होती है। फेज धारा जो 11.55 एम्पियर हमने ज्ञात की है उसी के बराबर जब लाइन धारा ज्ञात हो गई है तो अब परिपथ में वास्तविक शक्ति ज्ञात करना आसान है। ये औसत शक्ति वॉट या किलोवाट में √3 VLIL cos phi सूत्र से दी जाएगी। यहाँ VL 400 वोल्ट है, लाइन धारा 11.55 एम्पियर आई है, शक्ति गुणांक की गणना 0.6 आई है। गुणन प्रक्रिया से जो वास्तविक शक्ति है वो 4801 वाट या 4.8 किलोवाट प्राप्त हो गई है। इसी तरह से इस परिपथ में जो प्रतिघातीय शक्ति है जिसे Q से प्रदर्शित करते हैं VA या KVA में नापते हैं √3 VLIL sin phi से ज्ञात होगी। हम 0.6 का cos इनवर्स लेके phi निकालकर जब sin phi करेंगे तो sin phi का मान 0.8 आ जाएगा। लाइन धारा 11.55, लाइन वोल्टेज 400 वोल्ट को जब √3 VLIL sin phi किया तो प्रतिघातीय शक्ति वॉर में 6401 या 6.4 किलो वार आ गई है। इसी परिपथ में क्योंकि लाइन में धारा 11.55 आभास दे रही है कि इस परिपथ में शक्तियां आभासी रूप से √3 VLIL है तो जो अपरेंट पावर है जिसे S से प्रदर्शित करते हैं जिसे VA या KVA में नापते हैं गणना करने से 8002 या लगभग 8 KVA प्राप्त हो गई है। इफ द सेम बैलेंस थ्री फेज लोड इज कनेक्टेड इन डेल्टा विद द सेम सप्लाई सिस्टम एंड अगेन वी हैव टू फाइंड आउट लाइन करंट पावर फैक्टर टोटल रियल रिएक्टिव एंड अपरेंट पावर देन द कैलकुलेशन विल स्टार्ट वंस अगेन फ्रॉम फेज वोल्टेज मैग्नीट्यूड बट इन डेल्टा फेज वोल्टेज इज इक्वल टू लाइन वोल्टेज एंड नाउ इट इज 400 वोल्ट। अर्लियर इन स्टार फेज वोल्टेज वाज 1/√3 ऑफ लाइन वोल्टेज 230.94। नाउ अगेन वी कैन टेक वन फेज वोल्टेज एज रेफरेंस एंड डिपेंडिंग अपॉन फेज सीक्वेंस अदर फेज वोल्टेज कुड हैव 120 लीड और लैग फेज डिफरेंस। कैलकुलेशन पैटर्न फॉर स्टार एंड डेल्टा सर्किट इज द सेम। फॉर डेल्टा सर्किट फेज वोल्टेज इज 400 वोल्ट एंड फेज करंट इज वी फेज बाय जेड एंड सिंस फेज वोल्टेज बिकम √3 टाइम्स ऑफ स्टार फेज वोल्टेज सो फेज करंट व्हेन वी कन्वर्ट दिस इंपेडेंस इन पोलर फॉर्म एंड मेक डिवीजन कम्स एज 20 एम्पियर √3 टाइम्स ऑफ अर्लियर स्टार फेज करंट एंड बोथ हैव द सेम फेज डिफरेंस बिटवीन फेज वोल्टेज एंड फेज करंट एज दैट डिपेंड्स अपॉन लोड इंपेडेंस विच इज सेम वेदर इट इज अर्लियर कनेक्टेड इन स्टार मोड और नाउ कनेक्टेड इन डेल्टा। सो फेज करंट लैक्स फेज वोल्टेज एंड लैगिंग पावर फैक्टर इज कोसाइन ऑफ दिस फेज डिफरेंस एंगल कोस 53.13 इज 0.6। इट कुड ऑल्सो बी ऑब्टेंड एज आर बाय जेड सेम 0.6 लैगिंग। फेज करंट इन डेल्टा कनेक्टेड लोड बिकम √3 टाइम्स ऑफ फेज करंट इन स्टार सो इन स्टार इट वाज 11.55 एम्पियर इन डेल्टा इट इज 20 एम्पियर। नाउ इन डेल्टा सर्किट लाइन करंट इज √3 टाइम्स ऑफ फेज करंट एंड इट बिकम 20 व्हेन मल्टीप्लाइड बाय √3 बिकम्स 34.65 एम्पियर एंड नाउ वी कैन कंपेयर स्टार लाइन करंट वाज इक्वल टू फेज करंट एंड डेल्टा लाइन करंट इज √3 टाइम्स ऑफ फेज करंट एंड फेज करंट ऑफ डेल्टा इज √3 टाइम्स ऑफ फेज करंट ऑफ स्टार सो अल्टीमेटली लाइन करंट ऑफ डेल्टा बिकम 3 टाइम्स ऑफ लाइन करंट ऑफ स्टार एंड फॉर सिमिलर टाइप ऑफ रियल पावर रिलेशन √3 VLIL cos phi व्हेन लाइन करंट बिकम्स 3 टाइम्स द लाइन पावर
becomes 3 times of star power 14.4 kilowatt. Similarly, reactive power with 3 times of line current becomes 3 times of star power. In star, reactive power was 6.4 kilowatt. For delta connected load, it is 19.2 kilowatt. Similarly, apparent power with 3 times line current become 24 kVA, which was 8 kVA in star circuit. So in star circuit with same load and same supply, phase current was less due to less value of phase voltage and line current become equal to phase current, whereas in delta there is an increase of root 3 times in phase current, and again a multiplication of root 3 for line current calculation makes line current of delta 3 times of line current of star. So all real, reactive and apparent power in delta connected load become 3 times of star connected load for same supply and same load. अगर उसी पर फेज भार 12 ओम प्रतिरोध और 16 ओम प्रेरणिक प्रतिघात को हम स्टार के बजाय डेल्टा जोड़कर उसी 400 वोल्ट की त्रिकल आपूर्ति से जोड़े, तो एक बार फिर हमें लाइन में धारा, शक्ति गुणांक और परिपथ की कुल वास्तविक प्रतिघातीय और आभासी शक्तियां ज्ञात करनी है। तो हमें ये जो विशिष्टि दी हुई थी थ्री फेज आपूर्ति की 400 वोल्ट, वो लाइन वोल्टेज है, और किसी भी गणना के लिए जब हमें फेज वोल्टेज चाहिए तो डेल्टा कनेक्टेड लोड के लिए जो यहां लाइन के बीच में लाइन वोल्टेज है वही सीधी फेज के अक्रॉस आ गई है। तो फेज वोल्टेज और लाइन वोल्टेज बराबर है डेल्टा कनेक्टेड लोड के लिए, ये 400 वोल्ट हो गई है। और अगर हम स्टार की फेज वोल्टेज से कंपेयर करें तो स्टार कनेक्टेड लोड में फेज वोल्टेज रूट थ्री टाइम्स कम थी। एक फेज वोल्टेज को पुनः हम रेफरेंस ले लेंगे और कला अनुक्रम की भांति ही दूसरे लोड की जो फेज वोल्टेज है वो 120 डिग्री कला में आगे या पीछे हो सकती है, और क्योंकि संतुलित भार है तो हम तीनों भार में करंट क्योंकि एक ही मैग्नीट्यूड का आएगा, तो हम एक कला के प्रारूप से किसी एक फेज की गणना करके अन्य फेज में धारा का मान वही और कला अनुक्रम से 120 डिग्री आगे पीछे रहने का प्रचलन रहेगा, इस तथ्य का इस्तेमाल कर सकते हैं। डेल्टा भार में फेज वोल्टेज 400 वोल्ट से जब इम्पीडेंस का भाग देंगे तो फेज करंट ज्ञात हो जाएगा, और इम्पीडेंस को भाग देने के लिए हमने पोलर फॉर्म में कन्वर्ट किया और भाग के बाद हमारी जो फेज धारा है वो 20 एम्पियर प्राप्त हुई, जबकि यही फेज धारा स्टार में जुड़े हुए इसी भार के लिए 11.55 एम्पियर आ रही थी। तो अगर आप दोनों फेज धारा में तुलना करें तो स्टार भार की तुलना में डेल्टा भार की जो फेज धारा है वो इसलिए रूट तीन गुना ज्यादा है क्योंकि यहां फेज के अक्रॉस जो फेज वोल्टेज आ रही है वो पूरी लाइन वोल्टेज है, न कि 1/√3। दोनों स्थितियों में अगर आप तुलना करें तो जो फेज धारा है वो फेज विभव से 53.13 डिग्री कोण से पीछे है, तो जो पावर फैक्टर है फेज करंट का फेज वोल्टेज से पीछे रहने की स्थिति में फर्स्ट लैगिंग पावर फैक्टर कोसाइन ऑफ कलांतर कोण, वो दोनों स्थितियों में 0.6 है। इसे अगर हम बाहर के प्रतिरोध और प्रतिबाधा के अनुपात से भी निकालना चाहें तो ये 0.6 आ रहा है। तो चाहे परिपथ स्टार में हो या डेल्टा में हो, अगर एक जैसा भार है तो दोनों स्थितियों में शक्ति गुणांक एक समान 0.6 रहेगा, लेकिन फेज धारा का मान डेल्टा परिपथ में स्टार की तुलना में रूट 3 गुना ज्यादा है। डेल्टा परिपथ में जो लाइन में धारा है वो फेज धारा का रूट 3 गुना होता है, और फेज धारा 20 एम्पियर को जब हमने रूट 3 से गुणा किया है तो लाइन धारा 34.65 एम्पियर डेल्टा कनेक्टेड भार के लिए प्राप्त हो गई है। स्टार परिपथ में फेज धारा और लाइन धारा बराबर थी, और आप देख रहे हैं कि फेज धारा कम फेज वोल्टेज के कारण कम थी, रूट 3 गुना कम थी, और वही लाइन धारा हो गई। तो एक स्टार की लाइन धारा और डेल्टा की लाइन धारा में अगर परस्पर तुलना करें समान आपूर्ति और समान भार की स्थितियों में, स्टार परिपथ की लाइन धारा 11.55 एम्पियर कम है और डेल्टा की धारा 34.65 तीन गुना ज्यादा है। त्रिकला परिपथ में वास्तविक शक्ति का सूत्र रूट 3 VLIL cos phi है, और क्योंकि डेल्टा लाइन धारा 34.65 एम्पियर प्राप्त हुई है तो 400 वोल्ट की लाइन वोल्टेज के साथ रूट 3 VLIL शक्ति गुणांक 0.6 के साथ जो वास्तविक शक्ति है वो 14403 वाट बनाएगा या 14.4 किलो वाट बनाएगा, जो पहले स्टार जुड़े हुए परिपथ की तुलना में तीन गुना ज्यादा है क्योंकि लाइन धारा का मान तीन गुना ज्यादा हो गया है, लाइन वोल्टेज और शक्ति गुणांक तो पूर्ववर्ती है। इसी तरह से जो प्रतिघातीय शक्ति है रूट 3 VLIL sin phi, वो भी तीन गुना लाइन धारा के साथ 19203 वार या 19.2 किलो वार जो प्राप्त हुई है, वो पहले स्टार में इसी भार की उसी आपूर्ति से जो प्रतिघातीय शक्ति 6.4 किलो वार आई थी उससे तीन गुना है। आभासी धारा जो 34.65 एम्पियर है वो जो आभासी रूप से शक्ति बना रही है VA में, वो रूट 3 VLIL 24006 VA या 24 KVA है, जो पूर्व में इसी भार के स्टार
संबंध के दौरान जो 8 केवी आई थी उससे 3 गुना है। तो हमने देखा कि एक भार जो स्टार जुड़ा हुआ है उसी को अगर हम डेल्टा रूप में जोड़ देते हैं तो सप्लाई से लाइन धारा 3 गुना बढ़ जाती है और ऐसी स्थितियों में वास्तविक प्रतिघाती है और आभासी शक्तियां भी 3 गुना हो जाती हैं। दिस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बिट कॉम्प्लेक्स बट डेफिनेटली क्लियर ऑल शॉर्ट ऑफ डाउट्स फॉर एनी टाइप ऑफ पावर कैलकुलेशन इन 3 फेज बैलेंस लोड। वी हैव गिवन 2 लोड्स Z1 एंड Z2। Z1 गॉट अ रेजिस्टेंस 15 ओम इन सीरीज विद अ कॉइल, दैट कॉइल हैव अ रेजिस्टेंस ऑफ 5 ओम एंड इंडक्टेंस ऑफ 0.2 हेनरी पर फेज। सो इट इज अ बैलेंस 3 फेज लोड एंड इट इज कनेक्टेड इन स्टार मोड एंड विद द सेम सप्लाई अनदर लोड Z2 व्हिच इज अ कैपेसिटेंस ऑफ 90 माइक्रोफेरेड पर फेज इज आल्सो कनेक्टेड एंड बोथ आर कनेक्टेड टू अ 400 वोल्ट 50 हर्ट्ज बैलेंस 3 फेज सप्लाई एंड वी हैव टू फाइंड आउट टोटल लाइन करंट, पावर फैक्टर ऑफ दिस सर्किट, रियल रिएक्टिव एंड अपरेंट पावर इन दिस सर्किट। सो Z1 इज अ सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस एंड अ कॉइल एंड कॉइल इंडक्टेंस विल गिव एन इंडक्टिव रिएक्टेंस 2πfL फॉर 50 हर्ट्ज सप्लाई व्हेन 2πfL इज कैलकुलेटेड फॉर 0.2 हेनरी इंडक्टेंस कम्स एज 62.83 ओम एंड दिस 5 ओम ऑफ कॉइल रेजिस्टेंस एंड 15 ओम सीरीज रेजिस्टेंस बिकम 20 ओम रेजिस्टेंस इन Z1 इंपेडेंस एंड फॉर डिवीजन मल्टीप्लिकेशन एप्लीकेशंस वी नीड पोलर फॉर्म ऑफ द सेम। सो इंपेडेंस इज 65.94 ओम विद इंपेडेंस एंगल 72.34 डिग्री। सिमिलरली द Z2 व्हिच इज अ कैपेसिटेंस विल हैव कैपेसिटेंस रिएक्टेंस 1 ओवर 2πfC फॉर 50 हर्ट्ज एंड 90 माइक्रोफेरेड। फॉर माइक्रो 10⁻⁶ ऑफ डिनोमिनेटर गोज टू न्यूमरेटर एज 10⁻⁶ एंड अल्टीमेट कैलकुलेशन रिजल्ट्स इन कैपेसिटिव रिएक्टेंस ऑफ -J टाइप 318.3 ओम एंड इन पोलर फॉर्म इट इज 318.3 ओम इंपेडेंस विद -90 डिग्री इंपेडेंस एंगल। इफ वी एनालाइज इन एन आइसोलेटेड मैनर Z1 एंड Z2 एंड ऑब्टेन इंडिविजुअल फेज करंट देन वी कुड फाइंड आउट मैग्नीट्यूड ऑफ बोथ फेज करंट बट फेज करंट ऑफ डेल्टा एंड फेज करंट ऑफ स्टार गॉट अ 30 डिग्री फेज डिस्प्लेसमेंट एंड विच लीड और लैग एज पर फेज सीक्वेंस एंड समेशन ऑफ टू फेज करंट एज लाइन करंट बिकम टू कॉम्प्लेक्स। सो वॉट वी डू, वी कैन कन्वर्ट आइदर अ बैलेंस्ड डेल्टा लोड इंटू अ स्टार लोड और अ इंटरनल Z1 स्टार कनेक्टेड लोड इंटू अ बैलेंस्ड डेल्टा लोड एंड स्टार टू डेल्टा कन्वर्जन फॉर बैलेंस लोड इन्वॉल्व अ सिंपल 3 टाइम्स मल्टीप्लीकेशन। स्टार वैल्यू इज 1/3 वैल्यू एंड डेल्टा वैल्यू इज 3 टाइम्स वैल्यू। सो आफ्टर दैट कन्वर्जन टू इंपेडेंस विल कम डायरेक्टली इन पैरेलल एंड दिस बैलेंस्ड कैपेसिटिव लोड कुड बी कन्वर्टेड इंटू अ स्टार 3 फेज लोड जस्ट बाई हैविंग 1/3 मैग्नीट्यूड। सो Z2 विच इज इन डेल्टा बिकम Z2- कैपेसिटिव लोड इन स्टार विथ इंपीडेंस 106.1 ओम 1/3 ऑफ प्रीवियस वैल्यू एंड नाउ Z1 एंड दिस न्यू Z2- अर्लियर डेल्टा कनेक्टेड इन स्टार कम्स इन पैरेलल एंड दीज टू पैरेलल इंपीडेंस गॉट अ टोटल इक्विवेलेंट इंपीडेंस प्रोडक्ट बाई सम कैलकुलेशन। फॉर प्रोडक्ट वी नीड पोलर फॉर्म। सो Z1 इन पोलर फॉर्म इज गिवन 65.94 विथ एंगल 72.34 डिग्री। सिमिलरली न्यू Z2- इन पोलर फॉर्म इज दिस वन एंड फॉर समेशन वी नीड रेक्टेंगल फॉर्म। सो दिस Z1 इज 15+5 20 ओम एंड 0.2 हेनरी बिकम 62.83 ओम। सो दिस इज Z1 इन रेक्टेंगल फॉर्म एंड Z2 विथ 1/3 मैग्नीट्यूड इज 106.1 ओम विथ -J साइन एंड समेशन रिजल्ट्स एज 20-J43.27 एंड मैग्नीट्यूड मल्टीप्लीकेशन involve summation of angles. So this angle is -17.66. For division calculation, this rectangle form is converted into polar magnitude and angle. And now magnitude and magnitude divided gives me equivalent impedance 146.71 of these two with angle 47.56 degree. So this complex circuit become a simple impedance which is star connected. So total impedance of earlier star connected resistance and choke coil and earlier delta connected and converted into star capacitor is this obtained as 146.71 ohm with 47.56 degree impedance angle. Now for phase current calculation we need V phase which is for star connected load 1/√3 of line voltage. For 400 volt line voltage phase voltage is 230.94 volt and phase current is ratio of phase voltage to this equivalent impedance and when it is divided in polar form phase current comes as 1.575 ampere with lagging phase difference angle
एंगल ऑफ 47.56 डिग्री इक्विवेलेंट टू इंपीडेंस एंगल. नाउ फेज करंट लैग्स फेज वोल्टेज, सो पावर फैक्टर इज लैगिंग एंड लैगिंग पावर फैक्टर इज कोसाइन ऑफ फेज डिफरेंस एंगल 47.56 कम्स एज 0.675. वी कैन ऑल्सो ऑब्टेन पावर फैक्टर एज आर बाई जेड रेशियो. रेजिस्टेंस ऑफ दिस इक्विवेलेंट इंपीडेंस इज 99, जेड इज 146.71, सो इट इज अगेन 0.675. नाउ इन स्टार कनेक्टेड लोड लाइन करंट एंड फेज करंट इज सेम. सो व्हेन फेज करंट इज 1.575, लाइन करंट इज ऑल्सो 1.575 एम्पियर. सो फॉर दिस थ्री फेज 400 वोल्ट सप्लाई इन दिस स्टार कनेक्टेड लोड, पावर फैक्टर 0.675 एंड लाइन करंट 1.575 इज नोन टू अस. सो इट इज इजी टू फाइंड आउट रियल पावर, वास्तविक शक्ति ज्ञात करना आसान है. इट इज रूट थ्री वी एल आई एल कॉस फाई एंड वी एल इज 400 वोल्ट, आई एल इज 1.575 एंड कॉस फाई इज 0.675 एंड इट कम्स एज 737 वॉट. सिमिलरली रिएक्टिव पावर Q is root 3 VL IL sin phi, sin of 47.56 degree with line current 1.57 and line voltage 400 when multiplied with root 3 gives me a reactive power 805 watt. Similarly, apparent power root 3 VL IL when calculated comes as 1091.5 VA. So delta load was converted in equivalent star. Now the two component in parallel become a single impedance and that single impedance is treated as a single load and calculation is done as we have done previously. When a delta load is converted in star mode, the previous star and new star would have same star point only when the both are balanced three phase load. But if one load is imbalanced, then they won't have common star point. But if both are imbalanced and star circuit is converted into a delta circuit, then these three supply terminals will become common. And if we convert internal Z1 into equivalent delta as Z1 dash with 3 times value, 65.94 become 197.82 ohm, then this new delta converted value Z1 dash become parallel to this previous capacitive Z2 impedance and parallel equivalent of 2 can be obtained by this product by some relation as single delta connected load. And now this circuit is analyzed as we have analyzed a balanced delta load in per phase model. The internal star with 3 times delta value is Z1 dash, Z2 dash is already known to us and product by sum results multiplication in polar format and summation in rectangle format. For division this rectangle is converted into polar and then magnitude division results in equivalent single delta load of 440.14 ohm value with impedance angle 47.56 degree. This impedance value is 3 times of previous impedance. Now phase voltage is equal to line voltage in delta load. So phase current V phase by Z comes as 0.9088 with same 47.56 degree lagging angle and same lagging phase difference will produce lagging power factor 0.675. The same power factor can be obtained as R by Z ratio. R of equivalent impedance is 297 ohm and Z is 440.14 ohm. Ratio is again 0.675. Now in delta line current is root 3 times of phase current and when we multiply this phase current by root 3 we'll get same line current as we have obtained previously 1.575 ampere. So with same line voltage, power factor and line current, real power, reactive power and apparent power becomes the same whether you analyze this circuit in an equivalent star mode or as we have obtained here as an equivalent delta mode. उम्मीद है आज के इस लर्निंग वीडियो से थ्री फेज बैलेंस लोड में थ्री फेज बैलेंस सप्लाई देने के बाद पावर कैलकुलेशंस के सभी प्रकार के जो प्रश्न है वो बहुत आसानी से आप कर पाएंगे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, विषय समझ की पकड़ से परीक्षाओं में प्रदर्शन बेहतर बनेगा. हमारी दूसरी प्लेलिस्ट की लर्निंग वीडियो से आपकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग समझ बेहतर बनेगी. आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें, हैव नाइस टाइम. फिर मिलेंगे इतनी ही बेहतरीन वीडियो के साथ. थैंक यू वेरी मच.